ट्राउट, ये है भाई ट्राउट खतरनाक वाली। मैं हूँ इस वक्त अहमदाबाद में, सुबह हो रही है, नाश्ते का माहौल बना हुआ है और आज हमारा मिशन है ट्राउट फिश। ये जो ट्राउट मछली है ये कहाँ मिलेगी? पता नहीं, आपको नहीं पता? ट्राउट अभी नारायण में ही मिलेगी। नारायण में मिलेगी, बालाकोट मानसेरा में उधर भी मिल जाएगी। ट्राउट मछली कहाँ मिलेगी? जी ट्राउट नहीं मालूम। बालाकोट से भी आगे मांडवी में। अच्छा, मांडवी से पीछे होती है 24-25 रुपए किलो प्याज पाकिस्तान। यार बालाकोट के पता नहीं, नारायण कागान में है। नारायण कागान में? उसकी क्या खासियत क्या होती है इसकी? वो पाकिस्तान में 1 नंबर मच्छी। अच्छा, उसमें हड्डी नहीं होती और बड़े अफसर लोग उसको पसंद करते हैं। अच्छा। अस्सलाम वालेकुम अंकल, कैसे हैं आप? ट्राउट मछली मंडिया में। मंडियाँ कहाँ है? मंडिया इधर से थोड़ा सा आगे। अच्छा, बालाकोट में मिलेगी? मानसेरा बालाकोट में? हाँ मिलेगी। मिल जाएगी। मुख्तलिफ लोगों से हमने मालूम किया कि ट्राउट फिश कहाँ मिलेगी। किसी ने कहा कि गिलगित में मिलेगी, किसी ने कहा नारायण में, कागान में, किसी ने कहा कि मानसेरा और बालाकोट में भी मिल जाएगी। तो चलते हैं एबटाबाद से, मानसेरा से होते हुए, बालाकोट से होते हुए और ढूंढते हैं ट्राउट फिश। शुरू करते हैं अपना मिशन ट्राउट। चले। मानसेरा शुरू होने से पहले का इलाका है ये कलंदराबाद। अल्टीमेट समथिंग अबाउट मूविंग ऑन टू मानसेरा नाउ। ये है मानसेरा सिटी और ये मानसेरा व्यू पॉइंट है। यहाँ से आप पूरे मानसेरा शहर का नज़ारा कर सकते हैं। ज़बरदस्त पाकिस्तान, ज़बरदस्त मानसेरा। मानसेरा से आगे चलते हैं बालाकोट। मेरे पीछे सब बह रहा है दरिया कुनार और ये है बालाकोट सिटी। ट्राउट एक ज़बरदस्त किस्म की फ़िश होती है जो इस दरिया की स्पेशलिटी है, लेकिन वो हमें दरिया कुनार के किनारे बालाकोट सिटी में तो मिली नहीं है। तो अभी हम बालाकोट सिटी से थोड़ा सा आगे जा रहे हैं, किवाई और महांडरी की तरफ। ये है किवाई का इलाका। ज़बरदस्त माहौल है, ठंडक ज़्यादा हो रही है, सर्दी ख़तरनाक वाली हो रही है। तो सोच रहा हूँ ज़रा जैकेट पहन लूँ क्योंकि यहाँ पे जो है ना वो माहौल काफ़ी ठंडा हो गया है एबटाबाद और मानसेरा के मुकाबले में। ऐसी आप सारे हो तो सर्दी तो लगती ही है। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? क्या चीज़ है ये? फिर मछली बनती अंडे है। मछली कौन सी है? मछली ट्राउट है। ट्राउट है? कहाँ है ट्राउट? वो पानी में जिंदा है? जिंदा है भाई, ट्राउट है यहाँ पे। मिशन हमारा तकरीबन एकम्प्लिश हो गया है। तो भाई के साथ चल के ज़रा ट्राउट देखते हैं कहाँ पे इन्होंने जिंदा ट्राउट रखी हुई है। ये पानी में निकाल के दिखाएं कहाँ है। ओए होए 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 होए, ट्राउट ये है भाई, ट्राउट खतरनाक वाली। तो बड़े पानी में छोड़ दे बेचारी को यार। ज़बरदस्त भाई, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। क्या हिसाब है ट्राउट? ये 2500 रुपये किलो। 2500 रुपये किलो? यार 1000 रुपये किलो सुना था हमने तो। 1000 वाली नहीं है ये, 2500। ये ट्राउट है जी। ट्राउट तो है लेकिन ये ओरिजिनल ट्राउट है। 2499 भी नहीं हो सकते क्योंकि ये जो है ना इसका फिक्स रेट होता है। अच्छा, ये 2300 की हमें पड़ती है, 2300-2400 की, तो फिर हिसाब लगा लेंगे। चले कर दे, 1 किलो करे। तो मैं ये निकालता हूँ, वेट देखता हूँ। 2 दाने निकाले, 2 दाने।
हाँ ये 2 दाने कर दें। ये 100 ग्राम कम हो। क्वालिटी अलग है भाई इसकी। इसके ऊपर जो है ना ये प्रिंट जो है, ये इसके ऊपर जो दाने हैं ये इसकी असल पहचान होती है। अगर आपको ट्राउट फिश खानी है तो आप पहले चेक कर लें कि इसके ऊपर इस तरह के निशानात बने हुए हैं, यानी कि वो पहचान है कि हाँ जी ये वाकई में रियल ट्राउट है। क्या डालें? सिरका। इस मछली का अपना जायका इतना अच्छा होता है कि इसको एक्स्ट्रा कोई जो पैकेट के मसाले मिलते हैं मछली फ्राई करने के, वो आप इसमें मिक्स करें, थोड़ा सा सिरका डालें और फ्राई कर लें, और मछली का जो अपना टेस्ट है उसको एंजॉय करें। वहाँ मछली बन रही है और यहाँ पे ऊपर एक किचन और है, वो यहाँ पे कढ़ाई बन रही है, रोटियाँ यहाँ तैयार हो रही हैं। तैयार हो गई? निकाल लिया आपने? निकाल ली। अच्छा भाई चलें आ जाए। वाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसको बग़ैर किसी चीज़ के आते हैं। मछली का अपना टेस्ट तो अपनी जगह है ही, लेकिन ये जो माहौल आप मेरे पीछे देख रहे हैं ना, ये बहुत ज़्यादा। रोटी है, मांस की दाल है, दो रोटी दो। गरम गरम चपातियाँ हो, आप चारे हो, पहाड़ हो, नदी हो, जिंदगी में और क्या चाहिए। गर्मा गर्म चाय की बात ही अलग है भाई। तो यहाँ पे हमारा मिशन ट्राउट अकम्प्लिश हुआ। उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। हमें तो यहाँ पे ट्राउट खा के इस मॉल में बड़ा मज़ा आया। और आप भी किवाई आएँ, नारायण कागान जाएँ तो यहाँ किवाई पे रुकते हुए कम से कम चाय तो ज़रूर ट्राई करें। आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मुझको दुआओं में याद रखें। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।